हेलमेट है। एक्सीडेंट, एक छोटा मोटा एक्सीडेंट हो गया था। मतलब एक हैवी ड्राइवर ने मेरे को ठोक दिया था, इसलिए चेंज होगा भाई देखो, क्योंकि ये 125 सीसी सेगमेंट का बाइक है। सो आपको ध्यान से चलाना है। इधर से गाइस देखो काफ़ी कूल नज़ारा है। सो पहले के नज़दीक हो वो तो जानते हैं। और ये रही मेरी बाइक और मैं आज अकेला आया हूँ। और काफ़ी हद तक मेरे को फेवर, सर्दी, जुकाम भाई सब मतलब सब कुछ एक साथ हो गया। और आप लोग एक चीज़ नोटिस करो कि भाई ने मतलब नया कैमरा लिया था और उसका अनबॉक्सिंग किया था, लेकिन हेलमेट ले आया, उसका अनबॉक्सिंग नहीं किया है। बिकॉज़ हेलमेट को अनबॉक्सिंग करने के लिए मेरे पास टाइम नहीं रहा। बट भाई नया हेलमेट आप लोग नोटिस करो, देखो स्क्रैचेस आ गया। बिकॉज स्क्रैच मतलब ये स्क्रैचेस कैसे आया देखो गाइस, नया हेलमेट है। एक्सीडेंट, एक छोटा मोटा एक्सीडेंट हो गया था। मतलब एक हैवी ड्राइवर ने मेरे को ठोक दिया था। वो स्विफ्ट डिज़ायर ले रहा था, मतलब वो 4 चक्का चला रहा था, छोटा मतलब प्राइवेट कार। सो वो क्या है ना कि मैं एक जगह जा रहा था, मतलब मेरे गांव में एक बैंक था, वहाँ पे मैं गया था। और वो छोटा सा रास्ता था, मान लो कि ऐसे एक छोटा रास्ता है, वो इस साइड में जा रहे हैं, मैं उसको ओवरटेक कर रहा हूँ, लेकिन मैं उसको हॉर्न दे रहा हूँ। मतलब एकदम भाई बाइक हमारा पास साइड से ना दो दो बाइक एक साथ जाएगा वैसा रास्ता है, ठीक है। मैं उसको हॉर्न दे रहा हूँ ना, वो बाइक साइड देने वजह ना मतलब इधर से आया, मतलब इस साइड में मेरे को कट किया। और मैं मतलब साइड में खेत वगैरह था रोड के, और ऊपर एकदम मतलब वो कंक्रीट का रोड था। और मतलब ये हेलमेट पे लगा। सो हेलमेट पे स्क्रैचेस आ गया, वरना मेरे सर पे लगता। सो बाल वाल बच गया भाई। मतलब मेरे उस टाइम मेरे पास मेरा कैमरा नहीं था, क्योंकि मैं गांव में गया था। सो मैंने सोचा क्यों ना कैमरे को क्यों लेके जाऊं। लेकिन भाई अब से कैमरा लेके जाएंगे, लेकिन भाई कैमरा का भी एक प्रॉब्लम हो गया, आप लोगों को बताना चाहिए। पूरा कैमरा क्या है ना गाइस, वो काफ़ी हीट हो रहा था कैमरा। और उसके साथ साथ भाई बहुत ही ज़्यादा सर्दी है। पिछले एक हफ्ते से मैं कंटिन्यू मतलब मेडिसिन वगैरह सब कुछ ले रहा हूँ। कभी छोड़ रहे फिर पकड़ रहे, कभी छोड़ रहे फिर पकड़ रहे मतलब मेरे को एक बार के लिए भी नहीं छोड़ा। बहुत ही सर्दी है भाई, आप लोग आवाज़ से पहचान रहे हो। और मैं इस जगह पे एकदम अकेला आया हूँ, कोई नहीं है मेरे साथ, क्योंकि बापी अभी थोड़ा सा काम में बिज़ी है। और मैंने सोचा क्यों ना एक हफ़्ता हो गया लगभग मैंने वीडियो नहीं बनाया, एक भी वीडियो नहीं बनाया। सो इसीलिए जो है मैंने वीडियो में बना रहा हूँ। और आप लोगों को पता है कि नियर बाय मेरा एक फॉरेस्ट है जिसका नाम है ओवरग्राउंड फॉरेस्ट। मैं अकेला आया हूँ क्योंकि ये काफ़ी सुनसान जगह है वीडियो बनाने के लिए। अब बात कर लेते हैं हेलमेट के बारे में। सो ये हेलमेट मेरे को कितने का पड़ा। सो सबसे पहले बता दूँ, ये मैंने लिया है वेगा का हेलमेट, वेगा बोल्ड बनी ऐसा स्टील ऐसा कुछ नाम है इसका। और इसका ग्राफिक्स मेरे को पसंद आया, क्योंकि ये देखो ये रेड कलर मेरे बाइक के कलर के साथ मैच करता है, एंड देन ब्लैक एंड वाइट, तीनों कलर हमारे बाइक के साथ मैच करते हैं। सो मैंने ये लिया और काफ़ी कूल लग रहा है। और मेरे को सबसे ख़ास बात जो लगा इस हेलमेट का, ये स्पॉइलर। भाई ये तो मेरे में जान दे, मतलब इस हेलमेट में ना जान डाल रहा है। मैं सोच रहा हूँ इसमें भी एक क्या बोलते हैं उसको, स्पाइक्स लगाएंगे हेलमेट के अंदर जो होते हैं महुआ टाइप का, स्पाइक्स लगाएंगे, नहीं तो डेविल विंग्स लगाएंगे, दोनों में से कुछ भी लगाएंगे। मैं सोच रहा हूँ भाई, मूड ख़राब हो गया, नया नया हेलमेट है, मतलब अभी 1 महीना भी नहीं हुआ है। देखो गाइस कैसे स्क्रैचेस वगैरह आ गया है। ये वाइज़र भी चेंज करना पड़ेगा। और आपको इस साइड में दिखा देते हैं, इसका जो कुशनिंग मतलब ये जो पैड दिया गया है वही काफ़ी हद तक नरम है, सॉफ्ट है। और ये मेरे सर में परफेक्ट फिट हो जाता है। मैं आपको पहन के भी दिखाएंगे। बट ये देखो वेगा का हेलमेट है, और इसमें भाई फोकस नहीं ले रहा है। ISO एंड DTO दोनों सर्टिफिकेट इनको मिला है, इस हेलमेट को मिला है। सो काफ़ी कूल है। और पहन के वे बहुत मतलब स्पोर्ट वाला फील आता है, जो स्पोर्ट बाइक होता है ना। सो ये गिर जाएगा भाई मतलब भाई नया हेलमेट था, स्क्रैचेस आ गया, मन तो छोटा हो गया। लिया था हेलमेट, काफ़ी अच्छा हेलमेट था। सो अब बात करते हैं बाइक के बारे में, बाइक का कैसा हाल है। सो अभी देखो गाइस, काफ़ी सारा बंदों का एक ही सवाल था भाई, मेरे बाइक में एक प्रॉब्लम आ रहा है कि साउंड फट जाना, ये प्रॉब्लम सभी के बाइक्स में आता है। सो आ रहा है, आता नहीं भाई, आ रहा है। सो मेरा हिंदी थोड़ा ख़राब हो सकता है बिकॉज क्योंकि मैं बंगाली हूँ, आप लोगों को समझ पा रहे हो
और मैंने यहाँ पे जो SJ-Cam का स्टिकर है वो लगाया। हाँ, बात करते हैं कैमरे के बारे में। भाई कैमरे में बहुत ज़्यादा हीटिंग हो रहा था, बैटरी बैकअप नहीं दे रहा था। इस दौरान मैंने उसको रिटर्न किया, 2-3 दिन में वो आ जाएगा। सो अभी आप लोगों को पता चल रहा है कि क्योंकि काफ़ी हद तक यहाँ पे पूजा वगैरह चल रहा है, सो हॉलीडे वगैरह चल रहा है, छुट्टी वगैरह, सो इसीलिए हमको थोड़ा सा डिले हो रहा है वीडियो। मैंने सोचा कि हमारे नज़दीक में गुस्कारा में ब्लॉग बनाएंगे, एक वीडियो को मतलब बनाएंगे पूजा को लेकर, बट उसी दिन से मैं एकदम हो गया तबीयत ख़राब। सो बात करते हैं बाइक हमारा कैसा चल रहा है। माइलेज निकालने वाला था मैं इसका, और कैमरा जो है वैसा प्रॉब्लम कर रहा है। सो हम जो है कोशिश करेंगे आप लोगों के लिए जल्द से जल्द माइलेज टेस्ट की वाली वीडियो लाए। अब बात करते हैं साउंड फट जाने वाली बात। अभी देखो गाइस, ये हमारा बाइक में जो इंजन आपको दिया जाता है 125 सीसी का इंजन है। अगर आप इसको 160 की तरह चलाओगे, मतलब काफ़ी अगर इसमें प्रेशर दोगे ना, तो इसमें आवाज़ तो ऑब्वियसली चेंज होगा भाई। देखो, क्योंकि ये 125 सीसी सेगमेंट का बाइक है, सो आपको ध्यान से चलाना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि भाई इसको मत चलाओ, मतलब ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, इतना राप नहीं चलाना है, सो ध्यान से चलाना है। फिर उसी वजह से मैंने उन लोगों को बोला कि भाई ऐसा प्रॉब्लम क्यों आ रहा है। सो उन्होंने बोला कि देखो भाई, ऐसा चलने के बाद इंजन हीट हो जाता है, सो इस दौरान जो है बाइक आपका साउंड ऐसा फट जाता है। ऐसे यहाँ पे आप लोग एक चीज़ नोटिस करो, मेरा चाचू ने ऐसे किया, मतलब देखो यहाँ पे कुछ लगाया है बट काफ़ी शाइनी फील हो रहा है। क्या है मेरे को, मैं सोच रहा हूँ कि इसमें सारे में लगाएंगे हम। काफ़ी कूल लग रहा है, शाइन कर रहा है। देखो, मेरे को पता नहीं स्प्रे वगैरह कुछ किया है कि चाचू ले गए थे बाइक, सो काफ़ी कूल लग रहा है। हमको भी ये लगाना चाहिए। सो अभी तो ठीक ठाक ही है, कुछ प्रॉब्लम तो नहीं चल रहा है। जो प्रॉब्लम हो रहा था एक्सीलेटर का, वो भी ठीक हो गया। अब बात करते हैं गाइस, माइलेज कितना आ रहा है इसका। माइलेज भी ठीक ठाक आ रहा है, 52 या 55 भी मिलने वाला है। देखो भाई, हम तो सिटी में ज़्यादा राइड नहीं करते, हम थोड़ा गांव में राइड करते हैं। सो इस दौरान हमको थोड़ा माइलेज इंक्रीज़ मिलेगा, मतलब नहीं दिखने को मिलेगा, क्योंकि गांव में काफ़ी ज़्यादा क्लच का यूज़ हो जाता है। और अभी देखो गाइस कैसा नज़ारा है, मैं आपको दिखाता हूँ भाई। काफ़ी कूल जगह है, कभी सुनसान में कोई नहीं होता है, बस यहाँ पे आना है, वीडियो बनाना है। और गाइस मैं सोच रहा था कि फेस कैम करूँ, बट मुंह की हालत ऐसी देखोगे ना, मतलब पिछले 1 हफ्ते से ना बिस्तर से उठ नहीं पाया मैं। सो आई होप आप लोग समझ पा रहे हो। उस साइड में वीडियो की लाइट थोड़ा कंडीशन ख़राब आ रहे, और बाकी सब कुछ ठीक ठाक ही है, हमारी बाइक ठीक ठाक चल रहा है। लेकिन गैस इसका ना जो है बल्ब कट गया। हाई बीम इसका कट गया, तब से चेंज नहीं किया है। मैंने सोचा क्यों ना इसमें LED लगवाया जाएगा, LED लगवाएंगे। सो अभी क्या है ना, पैसा खर्च करने के बारी आ गया, बाइक में बहुत पैसा डालना है मेरे को। और गाइस कुछ भी मतलब कहने की बात नहीं है, आप लोग मेरे को गाली भर देते हो, मेरे को पता है। कमेंट बॉक्स में आप लोगों का काफ़ी सारा लोगों का डिमांड था कि भाई माइलेज टेस्ट वाली वीडियो लाओ, और कुछ बंदे भी कह रहे हैं भाई मेरे बाइक में सेम ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो मैं उन लोगों को ये कहना चाहता हूँ गाइस, देखो, अगर आपके बाइक में भी ऐसा प्रॉब्लम आता है, ऐसा डरने की कोई बात नहीं है, क्योंकि देखो गाइस 125 सीसी सेगमेंट का बाइक है ना, इसको ज़्यादा रन करोगे तो इसका इंजन जो है बहुत ही ज़्यादा हीट होगा, और हीट होने की वजह से ऐसा साउंड आता है। सो ओ भाई, खांसी भी हो रहा है। मतलब मैं सोच रहा हूँ कि 1 हफ्ता हो गया वीडियो बनाऊँ। बस भाई, तबीयत ठीक होगा ना तो सब कुछ ठीक होता है, वैसे बोलते हैं ना, মন ভালো থাকলে সব কিছু ভালো হয়। तो ताई गाइस ऐसा होच्छे हमारे साथ है। तो गाइस आप लोग जिन्होंने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया ना, जल्दी से जाओ फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और बाजू में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दो। और गाइस इसका हैज़र्ड भी वर्क नहीं कर रहा था, सो काफ़ी मैंने सोचा कि एक चेन क्लीनर जो चेन स्प्रे है C1 एंड देन C2, वो दोनों हम परचेस करेंगे, और इसमें काफ़ी सारा मॉडिफिकेशन वगैरह करवाएंगे। भाई ये लुकिंग ग्लास खुल के मैं हर रोज़ जब भी बाइक पापा चलाता है ना, तब भी मेरे को गाली देता है, बिकॉज मतलब ये लुकिंग ग्लास मतलब मिरर कैसे हटाया, ग्लास लुकिंग ग्लास लगा, ऐसा मतलब मेरे को हर रोज़ गाली खाना पड़ता है। फिर भी मैंने नहीं लगाया भाई। लुकिंग ग्लास लगाने से कैसा फील आता है, बुरा लगता है, मतलब क्या वाला ओल्ड वाला लगता है। सो मतलब लुकिंग ग्लास भी हमारे लिए सेफ्टी है भाई। सो लुकिंग ग्लास लगाएंगे, मैं सोच रहा हूँ कि हैंडल बार वाला लुकिंग ग्लास लगाऊंगा।
सो अभी इसमें पैसे खर्चा करने का बारी आ गया। सो अभी एक एक करके इसमें स्टिकरिंग वगैरह सब कुछ करवाएंगे। सब कुछ बने रहो वीडियो, मतलब बने रहो चैनल में गाइस, अभी इस वाले वीडियो में नहीं। अभी मतलब आप लोगों को सिर्फ एक रिमाइंडर देना था कि वीडियो आएगा। मैं अभी ज़िंदा हूँ। और जो मेरा एक्सीडेंट हो गया था ना, उस दौरान मेरा राइट हैंड में बहुत ही ज़्यादा चोट आया है चोट आया है। और गाइस हमारे दाहिने तरफ की जो पेट के वहाँ पे भी एक चोट आई है और पीठ में स्क्रैचेस वगैरह आ गया। मैं आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि भाई समझ पा रहे हो। तो गाइस आज की वीडियो बस इतना ही। वो वाला वीडियो, अगर भाई वो एक्सीडेंट वाला वीडियो हमारे पास होता ना तो भाई यूट्यूब पे हम फेमस हो जाते। मतलब भाई एकदम वो खेत में हमारा मेरा बाइक का कुछ भी नहीं हुआ है। मतलब सिर्फ ये सामने का जो टायर है वो अंदर एकदम कीचड़ में घुस गया था इस साइड से। मतलब राइट साइड से मेरे को ऐसा, और मेरा हेलमेट आप लोग देख सकते हो, नोटिस करो यहाँ पे देखो कितना सारा स्क्रैचेस आ गया। भाई नया हेलमेट था भाई, क्या करूँ। सो गाइस मैं सोच रहा हूँ वाइजर भी चेंज कर देंगे। वाइजर चेंज करने से पहले मैं सोच रहा हूँ इसमें क्यों मतलब एक रैपिंग करवा के देख ले, क्योंकि यार वाइजर चेंज करेंगे तो उसमें 100-300 लगेगा। अभी इसका जो है रैपिंग कर लेंगे तो देखते हैं कि जो सबसे कॉस्टली नहीं होगा, मतलब थोड़ा सस्ता होगा वही करेंगे, क्योंकि अभी हालत थोड़ा टाइट है। इसका EMI भी भरना पड़ रहा है। सो गाइस आज की वीडियो बस इतना ही। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आता है ना, वो जो लाल वाला बटन है उसको प्रेस करो, बाजू में जो बेल आइकन है उसको भी तोड़ दो फोड़ दो, मुझे नहीं पता, बस घंटा बजना चाहिए। और अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो हमारा होगा मोटो ब्लॉगिंग। अभी हमारे पास फ़िलहाल कैमरा नहीं है, सो हम हैंड से मोबाइल से वीडियो शूट कर रहे हैं। भाई सिर्फ 130 सब्सक्राइबर की ज़रूरत है हमें, पूरा कर दो भाई। मुझे नहीं पता, बस आप लोगों को सब्सक्राइब करना है बस, और कुछ नहीं पता। थोड़ा सपोर्ट करो भाई हमें भी। बड़े बड़े यूट्यूबर को आप लोग सपोर्ट करते हो, छोटे यूट्यूबर है तो तभी आप लोग सपोर्ट करोगे तो तभी तो हम आगे जाएंगे ना।